अस्सलाम वालेकुम डियर लिटिल स्टार्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे। डियर स्टार्स, आज मैं आपको भारी हुरूफ मुसव्वत छोटी ए के साथ भे छोटी ए भी से ने छोटी ए नी तक हिज्जे के साथ पढ़ना सिखाऊंगी। तो चलें क्लास शुरू करते हैं। भे छोटी ए भी, हे छोटी ए फी, थे छोटी ए थी, हे छोटी ए ठी, झे छोटी ए झी, छे छोटी ए छी, धे छोटी ए धी, धे छोटी ए ढी, रे छोटी ए री, रे छोटी ए ड़ी, खे छोटी ए खी, घे छोटी ए घी, ले छोटी ए ली, मैं छोटी ए मी, नह छोटी ए नी। आइए अब रवा पढ़ते हैं। भी, फी, थी, थी, जी, छी, दी, धी, री, ड़ी, ही, घी, ली, नी, नी। जस्ट आज उम्मीद करती हूँ आपको भारी हुरूफ मुसव्वत छोटी ए के साथ भे छोटी ए भी से नह छोटी ए नी तक हिज्जे के साथ अच्छे से याद हो गया होगा। मिलती हूँ नेक्स्ट क्लास में, जब तक के लिए बाय बाय।